हेलो गाइस, आज हम इस भैया से हम बारे में सीखेंगे और बताएंगे आपको टाइपिंग करना कैसे आसान होता है। तो भैया, हम लोग टाइपिंग सीखना चाहते हैं हिंदी में, तो आप बता सकते हैं कैसे होता है टाइपिंग करना? हम लोग टाइपिंग सीख सकते हैं? हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि कीबोर्ड को लेंगे। कीबोर्ड से हम सबसे पहले सर्च करें, ओपन करेंगे। ठीक है, यहाँ से हम क्रोम ओपन कर लिए। अब यहाँ हम टाइप करेंगे, टाइपिंग बार ना, टाइपिंग बार। ठीक है, यहाँ से सर्च कर लिए। अब इस तरह का आइकन आएगा, इस पर लिखा है टाइपिंग बाबा, उस पर जाएंगे, क्लिक करेंगे। क्लिक करने से बाद होम पेज खुलेगा। टाइपिंग बाबा का ये होम पेज है। सारे आइकॉन है, लेकिन हमको जाना है टाइपिंग ट्यूटर में। ठीक है, अब इस पर क्लिक करेंगे। ठीक है, अब उसके नीचे और 2 या 3 आइकन खुलेगा जिसमें हम पढ़ेंगे कि हिंदी टाइपिंग कहाँ लिखा है। अब हिंदी टाइपिंग को हम ये वाला दिख रहा है सामने। हाँ, ये टाइपिंग यही ना? हाँ। ठीक और है। उसके बाद अब हम आएंगे L1 यानी लेसन 1 फर्स्ट में की फर्स्ट। अब इस पे हम क्लिक करते हैं। हाँ, ठीक है, इस तरह का आइकन, इस तरह का आइकन आपको दिखेगा। ठीक है। अब देखिए, यहाँ पे देखिए इस तरह का फिंगर आपको दिखेगा कैसे टाइपिंग करना है, ऐसे भैया बता रहे हैं। और देखिए, सबसे पहले उंगलियों को कैसे रखना है भैया बताइए थोड़ा। देखिए, ये अल्फ़ाबेटिकल रहता है। ठीक है, मिड वाले ये फर्स्ट रो है। हाँ, यही ना, सेकंड रो, हाँ, थर्ड रो। इसी तरह के से कीबोर्ड चलता है। हाँ, तो सबसे पहले देखिए, हम इधर से लेफ्ट साइड से ए पर क्या रखेंगे, ये छोटा वाला फिंगर, फिर उसके बाद एस पे रखेंगे, फिर डी पे रखेंगे, और फिर ए पे, और बड़ा वाला इस तरह का आपको अंगुलियां रखना है आपको कीबोर्ड पे। फर्स्ट रो पे एस डी जी, इधर से सेमीकोलन जी, डॉट ना, ये इस तरह का अंगुलियों को रखना है। तो देखिए इस तरह का फर्स्ट लेसन आ जाएगा आपका। और इस तरह देखिए भैया टाइपिंग मारेंगे, दिखाइए, लेसन सिखाइए हम लोग को। देखिए ये सामने स्क्रीन पे चल रहा है। ये जैसा स्पीड रहेगा आपका, अभी आप बिगिनर होंगे तो आप धीरे धीरे टाइपिंग को स्पीड बढ़ाते हुए और लेसन याद करेंगे। और हाँ दोस्तों, टाइपिंग का एक रूल, आप जितना मन में अपने लेटर को याद करेंगे उस तरह का आपका माइंड में फिट हो जाएगा और आप टाइपिंग आपको आसानी लगेगी करने में। हिंदी टाइपिंग बहुत ही कठिन नहीं है, लेकिन बहुत सीख सकते हैं जल्दी में। आपको जल्दी में सीखना है तो आप प्रैक्टिस करते रहें। और ये सॉफ्टवेयर जो है ना आपका, ये बहुत ही मस्त है। ये फ्री सॉफ्टवेयर है, इसमें चार्ज नहीं लगता है। ये मैं खुद यूज किया और ये गूगल क्रोम से ओपन करके आप कर सकते हैं। शुरू में आपको बताया गया है। तो देखिए भैया कर रहे हैं टाइपिंग कितना तेज़ से। भैया का टाइपिंग स्पीड ठीक है, इसीलिए ये अभी थोड़ा फास्ट कर रहे हैं। आप जैसे ही सीखिएगा ना तो आपको भी स्पीड आ जाएगा धीरे धीरे। देखिए मात्रा, ये फर्स्ट लेसन है, भैया कंप्लीट करेंगे। देखिए इनका स्पीड तो कुछ जा रहा है ज़्यादा। देखिए इस तरह का जैसे टाइपिंग मारेंगे, जो उंगली को प्रेस करेंगे यहाँ पे इंडिकेशन देते रहेगा आपको, और घर बैठे आप टाइपिंग करके सीख सकते हैं।